अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू cooking.com। आज हम बना रहे हैं प्याज के पकोड़े। तो चलिए देखते हैं हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। प्याज के पकोड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 2 अदद बड़े साइज़ के प्याज को स्लाइस कर लिया है और इसे हाथों की मदद से मसल लिया है ताकि ये अलग अलग हो जाएं। 1 कप मैंने यहाँ पर बेसन यानी चने का आटा लिया है। आधा कप मैंने फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया लिया है। 1 खाने का चम्मच कुटा हुआ ज़ीरा, 1 खाने का चम्मच कुटा हुआ साबुत धनिया लिया है। 1.5 चाय का चम्मच नमक, 1 खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर और 1 चाय का चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। तो सबसे पहले हम प्याज में डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, कुटा हुआ ज़ीरा, कुटा हुआ धनिया, नमक डाल देंगे, कटा हुआ हरा धनिया शामिल कर देंगे। अब इन तमाम चीज़ों को हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसके अंदर बेसन ऐड कर देंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे और हाथों की मदद से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी डेली आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। थोड़ा थोड़ा पानी हम शामिल करते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी हम एहतियात से शामिल करेंगे ताकि हमारा बैटर पतला ना हो। हमें इसमें इतना पानी शामिल करना है कि बेसन अच्छे से प्याज पर लग जाए। तो यहाँ पर प्याज के पकोड़ों का बैटर अच्छे से रेडी हो चुका है। इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तेल हमारा यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके पकोड़ों को ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर हाथों की मदद से ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक वक्त में जितने पैन में पकोड़े आएंगे हम डाल देंगे। पकोड़ों को हम गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन 3-4 मिनट हुए हैं और पकोड़े हमारे एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इन्हें निकाल लेंगे और बाकी के तमाम पकोड़े भी हम इसी तरह से रेडी कर लेंगे। अब गरम गरम पकोड़ों को आप लहसुन और लाल मिर्च की चटनी के साथ सर्व करें। इसकी रेसिपी मैं आपको बता चुकी हूँ, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।